अस्सलाम वालेकुम जी। आज की वीडियो में हम आपको सबसे अच्छे और सबसे सस्ते हीटर के बारे में बताएंगे कि जो आपको बिल्कुल मुनासिब प्राइस पे मिल जाएगा और खुदा ना खासा अगर ये ख़राब हो जाता है तो ये बिल्कुल नॉर्मल से पैसे में इजीली ठीक भी हो जाता है। इसको ऑपरेट करने के लिए जी फ्रंट पर इसका बटन दिए जाते हैं जहाँ से आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं। इसकी हीट कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके अंदर बेसिकली दो राड दिए जाते हैं। आप एक टाइम में एक भी चला सकते हैं और दोनों इकट्ठे भी चला सकते हैं। इसकी इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन की बात करें तो ये टोटल 800 वाट तक इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है। और अगर आप इसको सिंगल राड पे चलाते हैं तो ये सिर्फ और सिर्फ 400 वाट तक इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है। इसके नीचे जी एक सेफ्टी लॉक दी जाता है। जब ये प्रेस होता है तो ये ऑन हो जाता है, जब ये अनप्रेस होता है तो ये ऑफ हो जाता है। बेसिकली इसलिए होता है और खुदा ना खासा ये हाथ लगने से गिर जाता है तो ये ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है, जिसकी वजह से कोई बड़ा नुकसान नहीं होता। इसकी प्राइस की बात करें तो ये इजीली आपको 800 से लेकर 1000 रुपये तक इजीली मार्केट में मिल जाता है। वारंटी किसी की भी नहीं होती, चाहे आप 10,000 वाला हीटर ले लें। तो इसलिए हीटर में इतने ज़्यादा पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। आप इसको परचेज़ करेंगे, इसमें खुदा ना खासा अगर इसका राड जल जाता है तो 100 से लेकर 200 रुपये तक आप इसका राड इजीली चेंज करवा सकते हैं। इसकी हीट भी अच्छी होती है। बड़े साइज़ के रूम के लिए नहीं होता, लेकिन नॉर्मल अगर आपका यूज़ है, कैबिन है या फिर सिंगल पर्सन के लिए आपने यूज़ करना है तो उसके लिए ये बहुत अच्छी ऑप्शन है जो कि मुनासिब प्राइस है और इसको ठीक करना भी बिल्कुल आसान है। ऐसी मज़ीद इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को विजिट करें।